महाराज जी ये पो करके ही बनाते हैं टिक्कर? पो करके ही बनाते हैं? हाँ बिल्कुल जी, हम और सब बेलाना काम नहीं रखते हैं जी। तो फाइनली देखिए दोस्तों, महाराज जी का टिक्कर बन चुका है। और महाराज जी इस मिट्टी के बर्तन में क्या रख दिए हैं? दूध रख दिया। अच्छा, दूध रख दिए हैं। अच्छा महाराज जी मिट्टी के बर्तन में ही पकाते हैं दूध? हाँ, दूध मिट्टी के बर्तन से क्या होता है कि दूध की सुंधाई नहीं दूसरी हो जाती है, दूध सुंधाई आ जाती है, दूध खराब भी नहीं होता है। जानवर है यहाँ, बाघ भी है, चीता भी है। अच्छा। और रोज भी हैं, बड़े सींगों वाले हैं, चितकबरे हैं, हर तो जानवर है यहाँ। तो महाराज जी पानी पीने के लिए गंगा जी है जी। अब यहाँ तो कहाँ अंदर आएंगे, जाली के अंदर कहाँ आएंगे, वो तो बाहर होता तो पानी पीते थे जी। अब पखेरु पीने के लिए देखो वहां पर बना दिया है, तो थोड़ा पी रहे थे पखेरु, पानी वानी भरा रहता। अच्छा। पीते रहते। और इधर महाराज साथियों, आप सभी को जय श्री राम। मैं अभिषेक पटेल अपने चित्रकूट दर्शन चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आइए आज आप लोग को लेकर के चलता हूं चित्रकूट के सबसे वृद्ध महात्मा कामता दास महाराज जी की कुटिया पर, जो एक छोटी सी कुटिया बनी हुई है और वहीं पर महाराज जी रह करके भजन साधना करते हैं। जंगल के किनारे ही है कुटिया। तो आइए चल करके दर्शन कराता हूँ और कुछ सेवाएं भी उन तक पहुँचाते हैं। राम, क्या हो रहा है? अच्छा, फुल्का की तैयारी करे जी। अच्छा, सब्जी बन गई, फुल्का की तैयारी में लगे हैं। हाँ। महाराज जी धूप हो जाती है यहाँ पर, तो इसीलिए थोड़ा देर लेट हो जाता है। अच्छा, कुछ छाया आ जाती है जब, तब फिर बाद में वहाँ एक कमर बांधेंगे तो जी। तो देखिए दोस्तों, ये है महाराज जी की कुटिया। देखिए महाराज जी कुटिया पर कितने सुंदर फूल लगे हुए हैं। और ये है महाराज जी का फोल्डिंग। और यहाँ पर भोजन प्रसाद बनता है और स्नान ध्यान के लिए यहाँ पर एक कुंड बना है। और यहाँ पर देखिए कुछ महाराज जी जड़ी बूटी भी पीछे हैं। और ये है महाराज जी की कुटिया जहाँ पर महाराज जी रहते हैं। और यहाँ पर राशन सेवा ये सब रखा रहता है। तो महाराज जी क्या क्या तैयार हो गया प्रसाद में? सब्जी पक गई जी, फुल्का की तैयारी है। अच्छा, सब्जी पक गई, फुल्का की तैयारी है। थोड़ा धूप आ जाती है इसलिए थोड़ा लेट हो जाता जी। और महाराज जी ठाकुर जी का सेवा हो चुका? ठाकुर जी की सेवा, आरती, पूजा, बस अब उन्हें पंगति करवाएंगे, बस हो गया जी प्रभु। लेंगे बस हो गया, पढ़ रहेंगे। जय हो। हमारे तो कुछ नहीं, जैसे आए हैं वैसे चले जाएंगे जी। सब पड़ा रहेगा यही, सब पड़ा रह जाएगा। ठाकुर जी पहले है, को करी तो करी नहीं, जय सीताराम। जय हो। भगवान का कर्ज है, भर रहे हैं जी प्रभु। हैं आप लोग फिरते हो, आप कुछ वैसे नहीं, आपको कर्ज भगवान का भर, अवतार वहां से करके भेज दिया है, जाइए मेरा कर्ज भरो। जी प्रभु। तो कर्ज भर रहे हैं सब लोग प्रभु जी। कोई किसानी करके भर रहा है, कोई पढ़ लिख के भर रहा है, कोई साधु संत है वो भजन करके भर रहा है। तो भरता तो भगवान का कर्ज है, अपना कर्ज थोड़ी है, ये तो उसी का कर्ज है। वो जो यहाँ से जाता है वो बना करके वहां से भेजता है, तो जाता कर्ज का मुक्ति करो जी, तब यहाँ भगवान भेज देते हैं बस। महाराज जी थोड़े से शरीर का शुभ नाम बताइए हमारे भक्तों को। शुभ नाम हमारा कामता दास है बेटा। महाराज जी कितने वर्ष हो गए आपको यहाँ? 97 वर्ष लगा है बेटा। 97 वर्ष हो गए? 97 वर्ष की अवस्था है इस समय? हाँ पूरी चल। और महाराज जी इस संत जीवन में आए हुए कितना वर्ष हो गए? हमें ये संत जीवन में कम से कम 23-24 साल हो गए, 24-25 साल हो गया। 25 साल। हाँ। जी महाराज जी। महाराज जी यहीं पर कुटिया बनाकर भजन साधना? पर यहीं पहले टाटी घाट में रहे अपने आश्रम में बेटा, ऐसा नहीं 6 साल हम वहीं रहे, 4 साल भरमन में रहे जी। अब फिर बाद में यहाँ आए जी। महाराज जी जैसे जो ग्रस्त जीवन में है, तो महाराज जी उनको जैसे भक्ति मैं अपना जीवन अपनाना है, जैसे अब यहाँ नहीं आ सकते हैं जंगल में। हाँ जंगल में नहीं आ सकते, घर में आ सकते हैं जी। तो क्या करिए कि ज्यादा नहीं समय निकलता, तो कम से कम 10-5 मिनट के लिए ही भगवान का नाम कुछ, राधे राधे जी, हरे कृष्णा, सीताराम का नाम, भगवान का नाम भी कुछ होना चाहिए। 10-5 मिनट का समय निकाल के कुछ होना चाहिए जी प्रभु। तब तो है। लेकिन कहने शंकर जी कह रहे थे, भगवान कह रहे थे कि शंकर जी कह रहे थे कहीं ये फल का
रस पियो। तुम कह रहे थे कि रस क्या चीज है, हैं? कहीं फल में कहीं रस निकलता है, वो फल खाया जाता है। कहीं नहीं नहीं, रस पियो। तो कहीं ज्ञान का रस है। जी प्रभु। यानी क्या है? ना कोई फल में रस है जी, ना कोई चीज में तत्व है, ये सब ज्ञान का तत्व है, ज्ञान का रस है। जी महाराज जी, यहाँ कुटिया में भोजन भंडारा की व्यवस्था कैसे हो पाती है? खूब भंडारा होते हैं, इसको करना है। आप करो भंडारा तो पहले। जैसे कुटिया में आपका भोजन भंडारा की व्यवस्था कैसे हो पाती सब वहां हो जाएगी, अंदर बनेगा हैं, और सगले भंडारा पवाया जाएगा। जी महाराज जी, भंडारा तो हो गए, आपका भोजन का व्यवस्था कैसे? हमारा भोजन का व्यवस्था बेटवा ऐसा है कि हम लोग आश्रम से आता है, जब हमारे पास नहीं रह जाता है तब आश्रम जाते हैं, तो आश्रम से आता है। जी प्रभु। आटा है, चावल है, दाल है, कुछ भी घटता है तो सब ये महाराज जी कुछ छोटी सी सेवा है, ये ठाकुर जी के लिए प्रसाद है, इसमें गर्मी के लिए कुछ पेठा है, जैसे अपना सुबह भोजन प्रसाद नहीं बना। और ये महाराज जी अगरबत्ती है ठाकुर जी के लिए, और इसमें आपका सरसों का तेल है। ये महाराज जी माचिस है, ये चाय पत्ती, और इसमें प्रभु जी आपका मसाला है, और ये नमक है। ये है महाराज जी मूंग की दाल। होगा भाई, आपको बनाना है, निकालो। और ये है प्रभु जी अरहर की दाल, इसमें मूंगफली का दाना है, और ये प्रभु जी आपकी सेवा में शक्कर है, और ये महाप्रसाद है चावल, और इसमें प्रभु जी आपका आटा है। ये महाराज जी छोटी सी सेवा है ठाकुर जी की कृपा से। आपके बहुत है बेटा जी, वो तो लीला उसी की है, क्या कहानी का गाया है। चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, चाहे तुम कुटिया भर दो जी है, क्या मतलब की है? थोड़ा है तो चुकेगा, बहुत है तो चूहा खाएंगे, तमाम घूस मूस खाए और चले जाएंगे, सब पड़ा रहेगा। जी प्रभु। महाराज जी भोजन भंडारा दोनों टाइम बनता है, एक ही टाइम? नहीं, एक टाइम बनाते हैं टाइम। बेटा, एक अपने हाथों से महाराज जी अपने हाथों से बनाते हैं, भोजन एक टाइम बनता है जी। तो जो दो पाना है शाम के, तो 2 एक टिकट रख लिया जी, बस हो गया। जी प्रभु। बस भाई क्या है, शाम हो जाएगी तो ना दिखता है ना धुना, चिताने से धुना तो चिता लिया, मगर पता नहीं वो जरती है कि पकती है कि कच्ची है, कुछ दिखता तो नहीं ज्यादा, दिक्कत है। अवस्था के ऊपर से सब चीज होता है। महाराज जी जल की व्यवस्था कैसे हो पाती है? जल तो नहीं बता दो, तो देखो बोर है वहां से आता है बेटा। अच्छा महाराज जी थोड़े से बाहर का भी दर्शन कराएं हमारे भक्तों को। ये महाराज जी पीछे क्या क्या लगा है? ये धनिया रही, पालक। महाराज जी सूख गया है काफी इधर। अरे हो गया, अब सूख जाए तो क्या करना है बे, तो सब खत्म है बेटा जी। महाराज जी जल को भी दिखाएं हमारे भक्तों को थोड़ा। ये देखिए दोस्तों, ये महाराज जी इधर तो पीछा पूरा जंगल ही जंगल है ना एरिया? हाँ जंगल एरिया जी। हाँ ये देखिए दोस्तों, ये है कुंड, और ये महाराज जी बोरवेल कहाँ पर है? बोरवेल वहाँ पर, वो कुटिया जो वन विभाग वो है, पहले कुटिया वन विभाग के अंदर हो गए, आम के और औरा के पास है तो जी। तो महाराज जी जंगली जानवरों का भी आवागमन है? तो अब बेटा आते हैं तो क्या करेंगे हमारा? अच्छा, हम उनका क्या करेंगे जी? महाराज जी कौन कौन से जानवर हैं यहाँ? जानवर तो सब जानवर है यहाँ, बाघ भी है, चीता भी है, अच्छा, और रोज भी हैं, बड़े सींगों वाले हैं, चितकबरे हैं, हर तो जानवर है यहाँ। तो महाराज जी पानी पीने के लिए गंगा जी है जी। अब यहाँ तो कहाँ अंदर आएंगे, जाली के अंदर कहाँ आएंगे, वो तो बाहर होता तो पानी पीते थे जी। अब पखेरु पीने के लिए देखो वहां पर बना दिया है, तो थोड़ा पी रहे थे पखेरु, पानी वानी भरा रहता, पीते रहते। और इधर महाराज जी पुदीना भी लग गया है पूरे में? हाँ पुदीना लगा है जी। केवल एक चीज सूख गई है बेटा, मिल नहीं रही, पेपरमिंट हमारी। पेपरमिंट? हाँ जी प्रभु। पेपरमिंट का पौधा नहीं हमका मिल रहा, सूख गई है, वो बहुत बड़ी दवा है जी। हाँ। अच्छा महाराज जी, जो जैसे जो व्यक्ति बीमार हैं, महाराज जी कौन कौन सी जड़ी बूटी देते हैं आप?
आप जड़ी बूटी क्या है, बवासीर की है, धात की है, पैर की है, आधा की है, बच्चों की रेमुनिया की है, और पथरी वगैरह महाराज जी? हाँ, सब पत्ती वगैरह देते रहते। पथरी वगैरह की भी है? हाँ जी प्रभु, समझो। जी महाराज जी। बच्चे को जैसे लेके आ जाते हैं छोटे मोटे, तो सबकी ऐसी चीजें देते रहते हैं। तो दोस्तों अब महाराज जी को प्रसाद बनाना होगा, क्योंकि ठाकुर जी का भोग लगाएंगे। तो महाराज जी जान रहे हैं प्रसाद बनाने। तो महाराज जी भोजन प्रसाद बनाने के लकड़ियां कहाँ से महाराज जी लाते हैं? जंगल से ही? सब जंगल से आ जाती है बेटा जी। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर महाराज जी का प्रसाद तैयार होता है। तो देखिए दोस्तों, महाराज जी टिक्कड़ भी अपना बनाने लगे हैं। ये देखिए महाराज जी कितने टिक्कड़ बनाते हैं एक बार? 5, 7, 8 टिक्कड़ बनाते हैं, बस हो गया। अच्छा, तो दोनों टाइम के लिए हो जाता हो है? जाता है जी। भाई, कोई आ गया पा ले तो चाहे भले ही। जी। फूट आए जो अच्छी है तो। महाराज जी ये पो करके ही बनाते हैं टिक्कड़? पो करके ही बनाते हैं? हाँ बिल्कुल जी। हम और सब बेलाना काम नहीं रखते जी। जैसे फुल्का कह दो तैसे बना देंगे जी। हाँ, हमारे यही काम है। जी प्रभु। हमारा जीवन बीता जाता है रसोईया काम करते करते। अच्छा, जीवन बीत गए महाराज जी रसोई का ही काम करते करते? पहले जैसे शादी ब्याह कर, जब क्या है शादी ब्याह जैसे करते हो आप लोग जी, बुलाते थे तो रसोईया काम भी करते थे। अच्छा। हर काम करते थे, मीठा उठा का, दाल चावल सब्जी पूरी सब करते थे बेटा जी। तो कहीं बिसर नहीं जाता है। जी प्रभु। शादी ब्याहन में हम बरबारातन का ठेका ले लेते थे। अच्छा। यहाँ से बहेरी और दुनिया भर से सगले। अच्छा, भोजन भंडारा बनाने जाते थे। जी ऐसा नहीं था बेटा, सब काम किए बैठे हैं। जी। महाराज जी काफी मोटे मोटे टिक्कड़ बन रहे हैं। अरे होगा कौन, और काफी महाराज जी सुगंध भी आ रही है टिक्कड़ों से। महाराज जी और कुछ मिलाया हुआ है क्या? कुछ नहीं बेटा। महाराज जी काफी सुगंध आ रही है टिक्कड़ों से। तो दोस्तों देखिए, महाराज जी के पूरे लगभग 6 टिक्कड़ बनेंगे। ये देखिए, और 6 टिक्कड़ों में दोनों टाइम का महाराज जी का काम चल जाएगा। अब एक फूल का कुतिया को दे देते। अच्छा, एक अभी इसमें कुतिया खाएगी। 5 में महाराज जी दोनों टाइम का आपका हो जाएगा। बस हो जाएगा। जी प्रभु। तो फाइनली देखिए दोस्तों, महाराज जी का टिक्कड़ बन चुका है। और महाराज जी इस मिट्टी के बर्तन में क्या रख दिए हैं? दूध रख दिया। अच्छा, दूध रख दिए हैं। अच्छा, महाराज जी मिट्टी के बर्तन में ही पकाते हैं दूध? हाँ, दूध मिट्टी के बर्तन से क्या होता है कि दूध की सुधाई नहीं दूसरी हो जाती है, दूध सुधाई आ जाती है, दूध खराब भी नहीं होता है। अच्छा प्रभु जी। जी। और ये स्टील और सिल्वर के बर्तन में जो पकाती हैं जी, दूध को कोई टेस्ट थोड़ी आता है। जी प्रभु। तो देखिए दोस्तों, टिक्कड़ बनने के बाद अब महाराज जी जा रहे हैं ठाकुर जी का भोग लगाने। अच्छा महाराज जी, सब्जी काहे की बनी है? सब्जी आज कद्दू की है बेटा। अच्छा, तो ये देखिए दोस्तों, कितना सुंदर महाराज जी की प्रसादी। और यही महाराज जी भोग इसी का लगता है जो भी बनाते हैं आप कुटिया में? हाँ। जी। शाम के नहीं लगता है, शाम के दूध का लगता है। जी। और अभी इतनी समय जो है जी, तो भोजन भगवान का लगेगा। तो दोस्तों फाइनली महाराज जी का लग चुका है भोग। और अब हम लोग आज्ञा लेंगे महाराज जी से। प्रभु जी आज्ञा करें, हम लोग को आशीर्वाद दें। सीताराम जय प्रभु। और जो भी महाराज जी हमारे दर्शक हैं उन्हें भी आशीर्वाद दें। भगवान को दया से चारों श्री राज। और महाराज जी कोई दिक्कत परेशानी आपको? और भगवान आनंद है? क्या है, खूब आनंद है। जय हो प्रभु। जय जय सीताराम। सीताराम।